ये जेल मोड़ का इलाका बल्कि वसपुर मोहल्ला, बखर चौक, जिया शाह चौक, बाबर शाह मोहल्ला समेत जो दीगर इलाके हैं वहाँ पर भी तकरीबन 2 से 3 फुट पानी जमा है। न सिर्फ गली मोहल्लों में पानी जमा है बल्कि बरसाती पानी शहरियों के घरों में दाखिल हो गया है, जिसकी वजह से वो अपनी छतों पर मुंतकिल आता हे शहर आहे हे ट्रक शहर आहे